Assalamu alaikum. In this video, we are going to discuss wound healing, and the topics we are going to cover are classification of surgical wounds, stages of wound healing, classification of wound closure and healing, differences between keloid and hypertrophic scar. Let's first understand what a wound is. So any break in the integrity of the skin or tissue, often which may be associated with disruption of the structure and function, is known as a wound. So any injury that results in the loss of a structure and function of the tissue or skin, that would be known as a wound. Now wounds can be classified on the basis of different criteria based on their location, infection rate and depth of the wound. But here we are going to discuss the classification of surgical wounds. Surgical wounds are created when a surgeon makes an incision or cut with a surgical instrument like a scalpel. So during surgery, जो surgeon incision करेगा, that would be a surgical wound. और इसकी classification को समझना ज़रूरी इसलिए है, so that we can predict the post-operative outcome of the patient. That is, in this classification, we determine the infectivity rate of the wound after the surgery. Like patient में infection का risk ज़्यादा है या कम है, तो उस हिसाब से उसको profile access दी जा सके, ताकि उसका infection prevent किया जा सके. We have divided surgical wounds into four classes, जिसमें class 1 is also known as clean wounds. और clean wounds इसलिए कह रहे हैं क्योंकि at the time of surgery या before surgery उसमें ना ही कोई infection है, ना ही कोई inflammation है, तो even after surgery भी वो clean ही रहेगा. और इसमें still कुछ chance होता है infection का, तो that infective rate is less than 2%, जो कि minimum है. These type of wounds include herniorrhaphy, which is repair of hernia, excisions, surgeries of the brain, joints, heart, transplant. और इन surgeries को perform करने में बहुत care भी की जाती है, तो इसलिए भी इनका infective rate और ज़्यादा कम है. Now our second class is clean contaminated wounds. और ये होते originally clean हैं, but इनका infection का chance to some extent clean wounds से ज़्यादा होता है because of the location. And the infective rate is 10%. और जो gastrointestinal tract की surgeries होती हैं, वो ज़्यादातर clean contaminated wounds में आती हैं. And the wounds include appendectomy, bowel surgeries, gallbladder, biliary and pancreatic surgeries. Because यहाँ पर spillage हो सकती है, तो जो भी material spill होगा, वो infect कर देगा पूरे area को. So बहुत carefully ये करना होता है, but इसमें infection का chance as compared to clean wounds is more. Next is class 3. Class 3 are contaminated wounds. तो ये wounds already contaminated हैं. Contamination इनकी हो सकती है due to coming in contact with an outside object, like accidental trauma होता है, उसमें injury हुई, और क्योंकि ये exposed है to the atmosphere, तो वहाँ से सारे organisms, microorganisms इसमें attach हो जाएंगे. या gunshot wounds. अब यहाँ infection या inflammation हो या ना हो, but still they have been contaminated. तो इसमें आते हैं acute abdominal conditions, क्योंकि वहाँ भी fecal material होता है abdomen में, तो वो condition भी can result in a contaminated wound. Open fresh accidental wounds or gunshot wounds. So class 4 wounds are called dirty contaminated or dirty wounds because they are contaminated, and along with that वहाँ पर infection या pus या fecal material already present है. और इसमें आते हैं abscess drainage, pyoceal, empyema, gallbladder, fecal peritonitis. Fecal peritonitis में सारा fecal material peritoneum में आ जाता है, और इन wounds का infective rate is very high, that is 40-70%. तो इन wounds की भी after surgery इनको antibiotic therapy पे रखना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि और further infection ना हो, और जो infection है उसको कम किया जा सके. अब इस classification को समझना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि during surgery अगर कोई clean wound था, like कोई भी incision थी, और उसका जो instrument था that has come into contact with an outside object, like वो surgical table से contact में आ गया, और ये surgeon को नहीं पता था, तो फिर उसने उसी instrument से surgery perform कर दी, तो this is the responsibility of the post-operative nurse कि वो patient के chart पर clean से clean contaminated wound को mention करे, और ताकि उसको proper profile access दी जा सके. क्योंकि वो टेक्निक स्टराइल से अनस्टेरलाइज्ड टेक्निक में जा चुकी है. लेट्स स्टार्ट द स्टेजेस ऑफ वाउंड हीलिंग. सो फर्स्ट स्टेज होता है हीलिंग में इन्फ्लेमेटरी फेज. तो इन्फ्लेमेटरी फेज में बेसिकली सबसे पहले स्टार्ट होती है हीमोस्टेसिस. हीमोस्टेसिस को इन अदर प्लेसेस अलग से एक स्टेज भी कैटेगराइज किया जाता है, बट इट इज़ अ पार्ट ऑफ द इन्फ्लेमेटरी फेज. सो हीमोस्टेसिस होगी ब्लड कंट्रोल करने के लिए, ब्लीडिंग कंट्रोल करने के लिए, जिसमें सबसे पहला स्टेप होगा वेजो कंस्ट्रिक्शन. उसके बाद फिर होगी
वेजोडाइलेशन, बिकॉज इन्फ्लेमेशन स्टार्ट करनी है, और इंक्रीज वैस्कुलर परमीबिलिटी होगी ताकि वहाँ पर कोई भी इन्फेक्शन अगर हो तो उसके लिए मैक्रोफेजेस और पीएमएनस वहाँ पर आ सकें। फिर ब्लीडिंग को एक और तरीके से कंट्रोल करते हैं, प्लेटलेट्स, तो उसके लिए प्लेटलेट एक्टिवेशन होती है और प्लेटलेट फिर कोगुलेशन करवाएंगे, देन कॉम्प्लीमेंट कैस्केड बिगिंस एंड क्लॉट फॉर्मेशन एंड हीमोस्टेसिस अकर्स। नेक्स्ट, नाउ दीज प्लेटलेट्स हैव बीन एक्टिवेटेड, सो दे स्टार्ट सिक्रीटिंग सर्टेन साइटोकाइंस, जिसमें आते हैं प्लेटलेट ड्राइव ग्रोथ फैक्टर, प्लेटलेट फैक्टर 4 एंड ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा। दीज साइटोकाइंस अट्रैक्ट न्यूट्रोफिल्स एंड मैक्रोफेजेस, सो ताकि अब मैक्रोफेजेस आएंगे या न्यूट्रोफिल्स आएंगे, उनका रोल क्या होगा, टू रिमूव द डीवाइटलाइज्ड टिश्यू एंड माइक्रोऑर्गेनिज्म्स, कि उस एरिया को स्टराइल कर सकें और वहाँ पर कोई भी इन्फेक्शन के चांसेस हो उनको दे कैन ड्रॉप टू जीरो, एंड रेगुलेशन ऑफ फाइब्रोब्लास्ट एक्टिविटी इन द प्रोलीफ्रेशन फेज। तो मैक्रोफेजेस फाइब्रोब्लास्ट को भी इन अ वे एक्टिवेट करते हैं। अब डेड टिश्यू रिमूव हो चुका है बाय मैक्रोफेजेस और फाइब्रोब्लास्ट भी एक्टिवेट हो चुके हैं, तो नाउ द प्रोलीफ्रेटिव फेज विल स्टार्ट। इसमें सबसे पहले होगा माइग्रेशन एंड प्रोलीफ्रेशन ऑफ फाइब्रोब्लास्ट फर्स्ट ऑफ ऑल एंड द एपिथेलियल सेल्स एंड एंडोथेलियल सेल्स, ताकि जो भी डैमेज हुआ है वो रिपेयर हो सके। एंड नेक्स्ट वुड बी एंजियोजेनेसिस, जो एंडोथेलियल सेल्स हैं दे विल स्टार्ट मेकिंग द ब्लड वेसल्स, जिसको बोलेंगे एंजियोजेनेसिस। नाउ द ग्रैनुलेशन टिश्यू ऑल्सो फॉर्म्स, इसमें ग्रैनुलेशन टिश्यू कंसिस्ट ऑफ कैपिलरी लूप्स इन मायोफाइब्रोब्लास्ट, तो इसमें न्यू कैपिलरीज फॉर्म होंगी और जो मायोफाइब्रोब्लास्ट हैं जो कॉन्ट्रैक्शन करवाते हैं बेसिकली, वो वाले फाइब्रोब्लास्ट होंगे। एंड द रिप्लेसमेंट ऑफ ग्रैनुलेशन टिश्यू बाय टाइप 3 कोलेजन, सो जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा द कोलेजन विच हैज़ बीन फॉर्म्ड, जो कि कोलेजन साइकिल पूरा होता है, तो जो ग्रैनुलेशन टिश्यू होगा वो रिप्लेस हो जाएगा बाय कोलेजन टाइप 3, एंड दिस कोलेजन गिव्स टेंसाइल स्ट्रेंथ टू द वाउंड। इनिशियली जो ग्रैनुलेशन टिश्यू वीक सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा था, अब वो कोलेजन से रिप्लेस होने के बाद स्ट्रांग हो जाएगा वाउंड। और इसी फेज में अगर कोलेजन डिपोजिशन में कोई प्रॉब्लम आ जाता है विच रिजल्ट्स इन एक्सेसिव डिपोजिशन ऑफ कोलेजन, तो इट मे लीड टू किलोइड और हाइपरट्रॉफिक स्कार फॉर्मेशन। और अगर इन्फ्लेमेटरी फेज में कोई डिस्ट्रप्शन आ जाती है जिसकी वजह से वाउंड इसी स्टेज में अरेस्टेड हो जाता है, तो दिस विल लीड टू क्रॉनिक वाउंड फॉर्मेशन। आफ्टर प्रोलीफ्रेटिव फेज देन बिगिंस द रिमॉडलिंग और मैच्योरेशन फेज। इसमें जो भी सेल्स विच आर नॉट रिक्वायर्ड एनी मोर दे अंडरगो एपोप्टोसिस, और उसके अलावा कोलेजन रीलाइन होता है ताकि स्ट्रेंथ बढ़ सके वाउंड की, और टाइप 3 कोलेजन इज ऑल्सो रिप्लेस्ड बाय टाइप 1 कोलेजन, एंड स्कार बिकम्स लेस वैस्कुलर एंड द कलर चेंजेस, लाइक जो पिंकिश से रेडिश होता है फिर उससे ब्राउन होता जाता है, तो दिस इज बिकॉज ऑफ रीमॉडलिंग। और वाउंड कॉन्ट्रैक्शन ऑल्सो अकर्स ड्यू टू फाइब्रोब्लास्ट एंड मायोफाइब्रोब्लास्ट एक्टिविटी, ताकि उस जगह पर नॉर्मल स्किन टिश्यू फॉर्म हो सके। नेक्स्ट इज क्लासिफिकेशन ऑफ वाउंड क्लोजर एंड हीलिंग। अब वाउंड हीलिंग के स्टेजेस तो पढ़ लिए, उसके अलावा जो भी डिपेंडिंग ऑन द साइज ऑफ द वाउंड और डेप्थ ऑफ द वाउंड, हर वाउंड डिफरेंट तरीके से क्लोज होता है। फर्स्ट इज वाउंड क्लोजर बाय प्राइमरी हीलिंग। इसमें क्या होता है कि प्राइमरी इंटेंशन अकर्स इन क्लीन सर्जिकल वाउंड्स विद मिनिमल टिश्यू लॉस। सो जहाँ पर टिश्यू लॉस भी कम होगा तो रिफॉर्मेशन की भी रिक्वायरमेंट कम होगी, इसलिए एपिथेलियलाइजेशन या ग्रैनुलेशन टिश्यू भी मिनिमम बनता है और इन्फ्लेमेशन भी सबसे कम होती है, एंड इट लीव्स द बेस्ट स्कार। और इस टाइप के वाउंड में या इस प्राइमरी इंटेंशन में वी कैन डू प्राइमरी सूचरिंग। तो प्राइमरी सूचरिंग ये होती है कि कोई भी वाउंड हुआ अब वो इतना डैमेज नहीं है तो उसको फौरन ही सूचर कर दिया जाए। अदरवाइज़ कुछ वाउंड्स होते हैं जो ज़्यादा डीप होते हैं, ज़्यादा सेवेयर होते हैं, जिनको हीलिंग की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, तो पहले हीलिंग का वेट करते हैं उनका, लाइक 6 आवर्स और 24 आवर्स, फिर उसके बाद उनकी सूचरिंग की जाती है, एंड दैट इज़ कॉल्ड सेकेंडरी सूचरिंग। नेक्स्ट इज सेकेंडरी इंटेंशन। तो सेकेंडरी इंटेंशन हीलिंग उन वाउंड्स में होगी विच हैव एक्सटेंसिव सॉफ्ट टिश्यू लॉस, लाइक इन अ मेजर ट्रॉमा, बर्न्स, वाउंड विथ सेप्सिस। तो जितना ज़्यादा डैमेज होगा उतनी ही ज़्यादा हीलिंग रिक्वायर्ड होगी, तो इन वाउंड्स में ग्रैनुलेशन टिश्यू कॉन्ट्रैक्शन एपिथेलियलाइजेशन भी ज़्यादा से ज़्यादा होती है, और इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स भी एग्रेसिव होगा, और जो अल्टीमेटली स्कार फॉर्म होगा दैट वुड बी पुअर। तो इनिशियली स्कार वीक होगा, बट विद टाइम उस स्कार को स्ट्रॉन्ग करने के लिए वहाँ पर कोलेजन डिपोजिशन होती जाएगी, जिसकी वजह से वो स्कार हाइपरट्रॉफिक स्कार भी बन सकता है, एंड इट मे लीड इनटू डिसेबिलिटी। द लास्ट टाइप इज टर्शियरी इंटेंशन, और ये उन वाउंड्स में होती है जो वाइड नहीं होंगे इतने, बट डेप्थ उनकी ज़्यादा होगी। सो द वाउंड इज क्लोज सेवरल डेज आफ्टर इट्स फॉर्मेशन। इसकी हीलिंग में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए वी अलाउ द वाउंड टू हील फर्स्ट,
एंड देन वी कैन क्लोज इट बाय सूचरिंग. तो ये सूचरिंग जो होगी दिस इज नोन एज सेकेंडरी सूचरिंग और दिस टाइप ऑफ वूंड्स आर ऑल्सो नोन एज डिलेड प्राइमरी इंटेंशन. और इसमें सेकेंडरी सूचरिंग हम करते हैं और इनका स्कार भी लेस सेटिस्फैक्ट्री होगा. द लास्ट टॉपिक इज डिफरेंस बिटवीन कीलॉइड एंड हाइपरट्रॉफिक स्कार. सो दीज टू स्कार्स आर फॉर्म्ड ड्यू टू द डिफेक्ट इन मैच्योरेशन एंड स्टेबलाइजेशन ऑफ कोलेजन फाइब्रिल्स. तो कोलेजन डिपोजिशन में जो भी डिफेक्ट आएगा इट कैन लीड टू फॉर्मेशन ऑफ कीलॉइड एंड हाइपरट्रॉफिक स्कार. और पैथोलॉजिकली दीज स्कार्स कंटेन प्रोलिफरेटिंग इमेच्योर फाइब्रोब्लास्ट, प्रोलिफरेटिंग इमेच्योर ब्लड वेसल्स एंड टाइप 3 कोलेजन स्ट्रोमा. अब इन दोनों में प्राइमरी डिफरेंस होता है कि कीलॉइड एक्सटेंड्स टू द नॉर्मल स्किन टिश्यू वेयर एज हाइपरट्रॉफिक स्कार रिमेन्स इन द बाउंड्री. तो होता यह है कि कीलॉइड जब होगा तो इवन अगर वूंड है तो उस जगह पर तो कीलॉइड बनेगा ही, उसके अलावा जो नॉर्मल टिश्यू होगा उसको भी ये रिप्लेस कर देगा बाय कीलॉइड टिश्यू. और हाइपरट्रॉफिक स्कार जो है वो सिर्फ जहाँ पर वूंड होगा वहीं पर ही बनेगा. ऑल्सो कीलॉइड्स हैव जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन सो इट रन्स इन फैमिलीज वेयर एज हाइपरट्रॉफिक स्कार शोज नो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन. एंड कॉमन साइट ऑफ अकरेंस फॉर कीलॉइड्स इज चेस्ट वॉल, जहाँ पर स्टर्नम, अपर स्टर्नम पे बहुत ज़्यादा कॉमन होता है, अपर आर्म, लोअर नेक, एयर, ये सारी साइट्स बहुत कॉमन है. जबकि हाइपरट्रॉफिक स्कार की कोई भी स्पेसिफिक साइट नहीं, इट कैन अकर एनीवेयर इन द बॉडी. एंड कीलॉइड एक्सटेंड्स टू नॉर्मल स्किन, हाइपरट्रॉफिक स्कार इज लिमिटेड टू स्कार टिश्यू ओनली. और कीलॉइड्स ऑल्सो अकर मोर इन फीमेल्स, जबकि हाइपरट्रॉफिक किसी में भी हो सकते हैं, किसी भी जेंडर में हो सकता है. और कीलॉइड्स ब्लैक पीपल में ज़्यादा होते हैं, जबकि हाइपरट्रॉफिक की कोई रेशियल रिलेशन नहीं है. और इन इसकी पैथोलॉजी में टाइप 3 जो थिक कोलेजन होता है विद एपिडर्मल हाइलुरोनिक एसिड इसमें मिलेगा और थिक कोलेजन होगा. जबकि जो हाइपरट्रॉफिक का टाइप 3 होता है इट इज़ फाइन कोलेजन विद इंक्रीज्ड अल्फा एक्टिन. तो ये भी एक मेजर डिफरेंस है. और रिकरेंस रेट इज़ ऑल्सो वेरी हाई फॉर कीलॉइड्स, इवन इसकी ट्रीटमेंट के बाद भी ये दोबारा हो सकता है. एंड इट इज़ मोर देन 50% इसका रिकरेंस रेट, जबकि हाइपरट्रॉफिक का रिकरेंस रेट इज़ वेरी अनकॉमन. अगर ट्रीटमेंट हो जाए तो उसके बाद ये दोबारा नहीं होता है. और कीलॉइड्स को हम ट्रीट कर सकते हैं बाय एक्सिजन, स्किन ग्राफ्टिंग के कीलॉइड को ही एक्साइज कर दिया जाए, या इरेडिएशन से टिश्यू की सेल डेथ कर दी जाए. स्टेरॉयड इंजेक्शन भी कीलॉइड को कम कर देते हैं, लेज़र थेरेपी से इसको ट्रीट कर सकते हैं. और एक ट्रीटमेंट होती है इंट्रालीजनल एक्सिजन, जिसमें हम इनसाइड द लीजन का जो टिश्यू है उसको एक्साइज कर देते हैं, बट उसकी बाउंड्रीज़ को वहीं रहने देते हैं जो बाउंड्रीज रिटेन हो जाती हैं तो स्कार मार्जिन पे. तो इससे होता है कि रिकरेंस कम हो जाती है, कीलॉइड की जो बाउंड्री होगी वो वहीं रहेगी, सिर्फ उसका जो अंदर का टिश्यू है वो निकाल देते हैं. तो इट इज़ आइडियल एंड बेटर देन जस्ट एक्सिजन. और हाइपरट्रॉफिक स्कार्स की ट्रीटमेंट के लिए स्टेरॉयड बहुत इफ़ेक्टिव होते हैं. एंड ऑल्सो दे आर सेल्फ लिमिटिंग, तो विद टाइम खुद ही रुक जाते हैं, जबकि कीलॉइड नॉर्मल टिश्यू में भी स्प्रेड होता रहता है. सो दिस वॉज एवरीथिंग अबाउट टुडेज़ टॉपिक. थैंक यू फॉर वॉचिंग. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब.